हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारे पास एक स्प्लिट एसी है ट्रेन का, देख सकते हैं। इसमें सब कुछ ठीक है, चल रहा था, एसी बढ़िया काम कर रहा था। हमने कंप्रेसर चेक कर लिया, सब ओके है। देख सकते हैं, हमने कॉन्ट्रैक्टर में बहुत बढ़िया है। दोस्तों, हमें प्रॉब्लम मिली है, वायर इधर मेल्ट होकर जल गया है। देख सकते हैं, ये ख़राब हो गया। मेन जो पावर जाती है, तो हम इसको दोस्तों अभी यहाँ पे नया कनेक्टर लगा के ज्वाइन करेंगे। ठीक है, हो जाता है कभी कभी, क्योंकि गर्मी थोड़ा ज़्यादा है, इसकी वजह से प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक करना ना भूलें, ताकि दोस्तों मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, ये जो हमारी वायर है, ये मेन कॉन्ट्रैक्टर में हमारी जाती है। आप लोग देख सकते हैं, ये मेन कॉन्ट्रैक्टर में जाती है। बाकी ये हमारा सीपी है, ये इंडोर से आता है 2 वायर हमारा। ये हमारा 2 इंडोर से आता है, इसमें सीपी आती है, इसमें न्यूट्रल आता है। बाकी ये हमारा फेस है, तो ये फेस डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टर में रहता है। दोस्तों, ये अभी जल गया है, इसको हम काट के यहाँ से नया कनेक्टर ज्वाइन करेंगे। देख सकते हैं आप लोग, ये सीपी आती कॉन्ट्रैक्टर A1 में, A2 में इधर न्यूट्रल हमने दिया है। बाकी यहाँ से न्यूट्रल हमने डबल वायर करके हमने यहाँ पे एक न्यूट्रल छोड़ दिया, ताकि और बाकी जो हमारा मेन कॉन्ट्रैक्टर में पावर रहेगी, जैसे ये ऐसे प्रेस होगा हमारा कंप्रेसर चल जाएगा सीपी आते ही। ये कैपेसिटर लगा है दोस्तों, हमारी 3 वायर की मोटर है, देख सकते हैं। बाकी ये रहा कैपेसिटर, ये 6 UF का लगा हुआ है। तो दोस्तों, ये हमारे पास कनेक्टर है, हम कनेक्टर लेके आए हैं। ये 30 एम्पियर का कनेक्टर होता है, इस पे एम्पियर कनेक्टर लिखे होते हैं। आप लोग को शायद बराबर दिख नहीं रहा, मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों, ये थोड़ा वाइट है, इसलिए इसमें बराबर पता नहीं चलेगा 30 एम्पियर लिखा है नहीं लिखा है। तो दोस्तों, हम इसको लगाते हैं, फिर देखते हैं हमारी मशीन चलती है, क्या होता है। तो दोस्तों, देख सकते हैं, हमने नया कनेक्टर लगा के हमने कंप्लीट कर दिया। हमने यहाँ पे ये डायरेक्ट दे दिया सीपी कॉन्ट्रैक्टर में। ये न्यूट्रल है हमारा, एक न्यूट्रल यहाँ पे रहेगा, कॉन्ट्रैक्टर को होल्ड करेगा ये सीपी, और एक न्यूट्रल, और ये डायरेक्ट हमारा कंप्रेसर में जाएगा। तो दोस्तों, हम थोड़ा इस पर टेप लगा देते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारी एसी चल गई। हम एक बार हम चेक कर लेते हैं। देख रहे हैं, 9:30 करीब ले रहा है। इसमें 10 ले रहा है अपना, हमारा जो रनिंग है। बाकी दोस्तों, ऐसे ही कोई प्रॉब्लम है, धीरे धीरे देख के अपना कर लेना चाहिए। ओके दोस्तों, थैंक यू। फिर अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। ओके दोस्तों, जय हिंद।